हाय रॉक स्टार्स, हाउ आर यू ऑल। आज हम बात करेंगे एंग, इंग, अंग, ओंग साउंड। सबसे पहले एंग, ब एंग, बैंग। सेकेंड, ट एंग, टैंग। नेक्स्ट, स एंग, सैंग। सैंग मतलब पानी में डूब जाना। थ एंग, थैंक। थैंक्स इज अ मैजिक वर्ड। प्रैंक, मस्ती में किसी को परेशान करना, प्रैंक। सम वर्ड्स ऑफ इंक साउंड। सबसे पहले इंक। पेन अलग अलग कलर्स की होती हैं, उनके अंदर अलग अलग कलर्स की इंक होती है। विंक, मस्ती में आईज ब्लिंक करना, विंक। नेक्स्ट इज पिंक, लवली कलर। रोज का पिंक कलर होता है, पिंक। Next is drink, lovely lovely juices and cold drinks we drink. Sink, ink, sink. Ong sounds, pong, kong, honk, monk, wonk, jong. Ang sound word, pung, sung, trunk, chung. Thanks for watching.